लेकिन एक रेजिस्टेंस ऐसी है जिसकी वजह से यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है। आप गौर से देखेंगे तो एक रेजिस्टेंस यहाँ तो पर गाइस, क्या आपका भी मल्टीमीटर बीप साउंड प्रॉब्लम करता है? मतलब जब आप लोग दोनों टर्मिनल सॉकेट को आपस में टच करते हैं और टच करने के बाद छोड़ देते हैं तो लगातार बीप साउंड बजते जाता है और बंद नहीं होता है। तो आप लोग इस तरह प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको यही जानने को मिलेगा। आप लोग आसानी से सीख सकते हैं और मतलब रिपेयर कर सकते हैं। तो चले इस वीडियो को शुरू करते हैं। और ये वीडियो बनाए जो कि टेक्नो मिंत्रा भाई ने ये वीडियो बनाए और काफ़ी अच्छी तरह से समझाया। आप लोग अच्छी तरह से देखकर आप लोग खुद से रिपेयर कर सकते हैं। और भाई का चैनल को भी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। और वहाँ पर आपको भाई का और भी वीडियो देखने को मिलेगा, तो आप लोग और भी वीडियो देख सकते हो और सीख सकते हैं। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही लाइक और बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो तुरंत शुरू करते हैं। ये प्रॉब्लम आ रही है। तो ये किस वजह से आती है, इसका सॉल्यूशन क्या होना है? देखिए, अब देखिए बजर मोड भी एक्यूरेट वर्क नहीं कर रहा है। अब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मैं बताऊंगा, बहुत ही सिंपल है। छोटा सा काम आपने करना है। पीसीबी आप ढंग से देख लीजिए, मैं किस पे काम कर रहा हूँ वही आपके लिए यूजफुल रहेगा। आपको मैं सबसे पहले दिखा दूंगा पीसीबी किस तरीके से बस फॉल्ट क्या है। बहुत ही सिंपल है, आप इसको आसानी से बना सकते हैं। मुझे टाइम नहीं था, बट ये आज मैंने कहीं से ढूंढ के इसको निकाला और आपको मैं इसका सॉल्यूशन दूंगा और इससे आपको हेल्प भी मिलेगी। यहाँ पर एक रजिस्टर होता है। सबसे पहले आपको मॉडल नंबर वगैरह दिखा दूँ, उसका पीसीबी दिखा देता हूँ। देखिए इसका मॉडल नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए, और इसका पीसीबी इस तरीके का है, यहाँ पर देखिए। और 2-3 दिन पहले जो रिपेयर करा था वो हावी कंपनी का था, वो अलग उसका पीसीबी है, इसका अलग पीसीबी है। और यूनिटी के बहुत सारे आ रहे हैं, उसमें भी अलग अलग पीसीबी आपको देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पर देखिएगा सभी प्रकार की यहाँ पर रेजिस्टेंस है, लेकिन एक रेजिस्टेंस ऐसी है जिसकी वजह से यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है। आप गौर से देखेंगे तो एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है 6RT1। देखिए गौर से देखिएगा 6RT1 इस जगह पे एक रेजिस्टेंस है जो जली हुई है। बाकी पूरी पीसीबी की रेजिस्टेंस बिल्कुल फ्रेश है। असल में ये रेजिस्टेंस जलने के बाद इनकी कोडिंग ऊपर की जल जैसी जाती है और यहाँ पर कुछ भी लिखा हुआ नहीं दिख रहा, मिटा हुआ है, कंफर्म नहीं हो पा रहा कितना है। अब यहाँ पर एक पीसीबी और थी, देखिए ये भी ख़राब पड़ी हुई थी। तो इसमें भी बिल्कुल सेम पीसीबी है, सेम मॉडल नंबर है, आप देख सकते हैं सेम मॉडल नंबर यहाँ पर। हाँ, मॉडल नंबर थोड़ा सा चेंज है बट पीसीबी बिल्कुल सेम है। इसमें भी एक रेजिस्टेंस उसी पोजीशन पे यहाँ पर लगी हुई है, आप देख सकते हैं। अगर आपकी पीसीबी भी ऐसी हो, मॉडल नंबर अलग भी हो, तो आप बिल्कुल मेरे वाले इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए 6RT1 यहाँ पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस है। असल में यहाँ पर रेजिस्टेंस में नंबर कुछ नहीं लिखा और यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर सबसे छोटे साइज़ का रेजिस्टेंस लगा के कम वाट का, और यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर ज़्यादा वाट का रेजिस्टेंस लगा। इसमें बस 2 डिजिट मेरे पढ़ने में आ रहे हैं, यानी कि 1 और लास्ट में 2, यानी कि बीच का डिजिट या तो आपका 132 या तो 3 हो सकता है। जैसे कल मैंने आपको बताया ना R15 के वैल्यू या तो 152 हो सकता है या फिर 172 हो सकता है। यानी कि 132 बोलते 1.3 किलो ओम्स, 152 होगा तो 1.5 किलो ओम्स, 172 होगा तो 1.7 किलो ओम्स। अब यहाँ पर कंफर्म नहीं था। यहाँ पर ज़्यादातर लोग 1K की भी रेजिस्टेंस डाल देते, उससे भी सॉल्यूशन हो जाता है। बट यहाँ पर जो मैंने रेजिस्टेंस वाले पीसीबी थी यहाँ पर 6RT1, इसकी वैल्यू देखी तो आपको सामने में दिखा देता हूँ उसकी वैल्यू, ठीक है। इस वाले मल्टीमीटर को मैं पहले सेट कर लेता हूँ और इसकी वैल्यू आपको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर देखिएगा इसकी वैल्यू है 1.5 किलो ओम्स के समथिंग है। 1492 आ रहा है, बट आप समझ के चलिए 1.5 किलो ओम्स की यहाँ पर रेजिस्टेंस लगी हुई है, ठीक है। इस पीसीबी में ये रेजिस्टेंस तो बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पर मैंने चेक किया तो इसकी वैल्यू भी यहाँ पर नहीं आ रही है, क्योंकि ये ख़राब है। ख़राब होगी तो वैल्यू नहीं आएगी। इसका मतलब यहाँ पर इस रेजिस्टेंस के ख़राब होने की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। अब आपको करना क्या है, या तो आप यहाँ पर बड़ी वाली रेजिस्टेंस 1.5 किलो ओम्स की डाल दो, जो कलर वाली होती है ना, जैसे मैंने आपको कल इस वाले मल्टीमीटर पर बताया था, वो रेजिस्टेंस आपको नहीं मिलती तो वो वाली डाल दो। अगर आपको 1.5 किलो ओम की भी आपके के वैल्यू या तो 100 क्या कर लो, सीरीज में कनेक्ट कर 1.5 किलो ओम्स बना लो। यानी कि 2 रेजिस्टेंस को अगर आप सीरीज में कनेक्ट कर देते हो तो उससे भी आपका काम बन जाएगा। अगर वो भी नहीं है तो आपको मैंने प्रीसेट वाला सिस्टम बताया था, प्रीसेट को आप 1.5 किलो ओम का बना लो और उससे आप काम चला सकते हो। जैसे ये प्रीसेट है, इसको मैं 1.5 किलो ओम का बनाऊंगा, आपके सामने बिल्कुल बनाऊंगा। वैसे है ये 10 किलो ओम्स का प्रीसेट, देखिए इसको मैं 1.5 किलो ओम का प्रीसेट बना के यहाँ पर लगा के भी दिखाऊंगा, ठीक है। ये देखिए प्रीसेट अभी हमारा 10 किलो ओम्स का, देखिए आपके सामने ये है आपका, देखिए ये प्रीसेट है, ये देखिए 10 किलो ओम्स का। इसको हम घटा के 1 किलो ओम्स भी, सॉरी 1.5 किलो ओम्स भी बना सकते हैं। अब क्या करेंगे, इसको 1.5 किलो ओम बना के आप इस जगह पे लगा भी सकते हैं, आपका काम बन जाएगा, बिल्कुल एक्यूरेट है। ये नहीं कि मैं बता रहा हूँ तो इसका सॉल्यूशन नहीं होगा, बिल्कुल एक्यूरेट इसका सॉल्यूशन यहाँ पर हो जाएगा। या तो आप ये ट्रिक अपना लो या तो वहाँ पर क्या कर लो। चलिए आपको यही वाला मैं लगा के दिखा देता हूँ, ठीक है। 1.5 किलो ओम इसको बना के आपको लगा के दिखा देता, तभी आपको भरोसा होगा। अब यहाँ पर देखिए इस प्रीसेट को मैंने ले लिया है। अब इसको सबसे पहले मैं 1.5 किलो ओम का बना लेता हूँ, आपके सामने बनाऊँगा। अब ये 1.3 किलो ओम, कल मैंने इसे सेट करा, आज मैं 1.5 किलो ओम का बनाऊंगा। ये देखिए 1.5 किलो ओम से यहाँ पर लगभग बन गया। या फिर 2-3 रेजिस्टेंस की सीरीज बना के आपको एक्यूरेट वैल्यू की नहीं मिलती है तो 1.5 किलो ओम्स बना लो, ठीक है।
अब यहाँ पर चलिए मैं इसको हटा लेता हूँ और आपके सामने इसको फिक्स करके दिखाता हूँ। ये वाली रेजिस्टेंस 6RT1, यहाँ पर इसकी जो वैल्यू है, यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी रहेगी, इसकी वैल्यू यहाँ पर रहेगी 152, तभी 1.5 किलो ओम्स की। अगर 132 होती तो 1.3 किलो ओम की। तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने इसको फिक्स कर लिया है, ठीक है। इसकी एक लेग से मैंने जंपर उठा के यहाँ पर डाल दिया, क्योंकि दोनों लेग आपस में पास नहीं है, तो दूर से यहाँ पर कर लिया है। अब चलिए आपको मैं चेक करवा के दिखा देता हूँ। चलिए इसको मैं थोड़ा सा बंद कर लेता हूँ, वरना ये यहाँ पर नीचे टकरा सकता है। जो जब भी कटती है तो ये ट्रिक आप अपना लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बिल्कुल फिक्स है। यहाँ पर थोड़ा सा मैं देखिए डिस्प्ले कट रही है, बाद में मैं इसमें वो कर लूँगा, बिल्कुल एक्यूरेट।